बस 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 समझी कि कम हो गई तो आराम भी हो जी, खत्म भी हो जी, ठीक ना। आराम हम बाबू हमरा सो रही कि तनी हमरा आराम हो गई है। एगो बाबू बड़े हमरा ही हाथ उठा के देख लो। अब आप बताइए, कमर का दर्द था और घुटना का दर्द था और ये हाथ का भी था ना। हाथ को जरा ऊपर उठाइए तो एक बार उठाइए। उठ गया एक बार में। आप तो बोल रही थी कि नहीं उठता है एक बार में। दाढ़ में देखिए, दाढ़ में कोई दिक्कत होता अभी ना ना। और कुछ काम में नहीं करत रही, बाकी छछन छछन के करत। अच्छा तो थोड़ा सा माता जी इस साड़ी को थोड़ा सा इधर ऐसे कीजिए, क्योंकि थोड़ा सा मुड़ी आप उठाइए ना। चलिए बस अब रख लीजिए। रिलैक्स रखिएगा, लूज रखिएगा शरीर को। भगवान आपको ज़्यादा दिक्कत इस साइड में होता है, दाहिने साइड में। ये लोग ये बड़ी सो ठीक ठीक, बस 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 ठीक। लूज रखिएगा सर, लूज रखिएगा, लूज रखिएगा। बस बस बस, एक और बस। लूज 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 लूज। आप दूर मत घुमा। आपको नहीं घूमना, ठीक है ना। आप फ्री छोड़ दीजिए, एकदम मेरे पे छोड़ दीजिए, ठीक है। लूज रखिएगा, बस बस एक और, बस। कोई दिक्कत नहीं है अभी ना। देखिएगा एक हल्का सा झटका सा आएगा आपको ना। बस लूज रखिएगा। एकदम शरीर को लूज छोड़ दीजिए, ढीला। बस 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 बस। चलिए अब उल्टा सो जाइए, पेट के पास हो जाइए, आराम से आराम से। कहाँ आराम मकान पड़े? नौहट्टा आनंदी चौक। अच्छा अच्छा, नौहट्टा के जो अभी झंझनी का समस्या था ना, ये हाथ का एक समझिए कि 50% ये खत्म हो गया अभी। हाथ को पीछे कर लीजिए आप, ऐसे ऐसे रख लीजिए, बस नीचे रख लेना है आपको। रिलैक्स, मुझे को ऐसे सीधा कर लीजिए। हाँ बस, इस पे दाढ़ी को इसको लगा लीजिए। हाँ ऐसे शरीर को सीधा रखिए। हाँ ठीक है, एकदम रिलैक्स, लूज एकदम छोड़ दीजिएगा, ठीक है। हाँ जरा सा भी आपको टाइट नहीं करना है कहीं पे भी। ठीक ठीक। चलिए अब रोक के बोले के लिखे, ठीक ना। एगो सांस लेने के बाद छोड़ी, सांस लीजिए एगो लंबा, छोड़ी छोड़ी, बस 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 बस। एक और सांस लीजिए, छोड़ी, बस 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 बस, हो गई। ये 4 गो बनवा के करेंगे रहे। हो गई। इधर आ जाइए आप, इधर से बना लीजिए।
आपको उठाना नहीं है, आप छोड़ दीजिए। एक सांस लीजिएगा, छोड़िए, बस बस। चलिए एक सांस लीजिए, छोड़िए, बस बस बस। इधर करवट लेकर आ जाइए, करवट लेकर के इधर आइए। चलिए कोई बात नहीं, थोड़ा सा आप उधर बैठ जाइएगा। आओ बीच में हो जा, बीच में। आप भी उसमें बैठ जाइएगा, दिक्कत नहीं। और इधर आइए, आप किनारे आइए, और किनारे थोड़ा, हाँ और थोड़ा सा आइए ना, थोड़ा सा और तो किनारे, बस बस। पैर को सीधा कर लीजिए, एक पैर को मोड़िए, इस पैर को मोड़िए, फिर इस पैर को मोड़ना, इस पैर सीधा रखो। इस पैर को सीधा रखना है, ठीक है। हाँ छोड़ दीजिए। हाँ आपको वैसे ही रहना है, ठीक है। यहाँ पकड़िए, यहाँ पकड़िए, इसको छोड़ दीजिए, पैर को थोड़ा सा आगे खींचिए, ये वाला पैर सीधा कला। इस पैर को सीधा रखिए, हाँ, इसको पैर थोड़ा सा आगे खींचिए, थोड़ा सा और। दिक्कत हो रहा है क्या? नहीं ना, ठीक है। आपको ऐसे ही रखना है, इसको पकड़िए, इसको पकड़ के रखना है, इसको छोड़ना नहीं है, ठीक है ना। आप इसको नहीं छोड़िएगा, ऐसे करिए, ऐसे। हाँ आपको सांस लेकर के और मुंह से सांस छोड़ना है, ठीक है। सांस लीजिए एक लंबा, फिर से सांस लेंगे और मुंह से छोड़िए, बस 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 बस। एक और सांस लीजिए, छोड़िए, बस बस, ठीक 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 ठीक। चलिए उस साइड में आ जाइए, आराम से आराम से। इस साइड में आइए, तो थोड़ा सा नीचे आ जाइए आप, थोड़ा सा नीचे नीचे इधर इधर। आओ नीचे नीचे नीचे, आओ नीचे आजा, नीचे। बस बस बस, यहाँ पर थोड़ा सा इधर रखिए किनारे, बस बस। एक पैर को इसको मोड़ लीजिए सिर्फ, थोड़ा सा इधर आओ मोड़ो, आगे, आओ। हाँ ये वाला पैर सीधा रखो। इसको सीधा कर लीजिए। इस हाथ को लीजिए, यहाँ पे इसको बांध लीजिए, पकड़ लीजिए, हाँ ठीक है। चलिए एक सांस लीजिए तो लंबा, छोड़िए, बस बस। एक और है, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, मुंह से छोड़ दीजिए, बस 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 बस, ठीक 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 ठीक। चलिए सीधा हो जाइए, पैर को सीधा कीजिए, पैर सीधा कर दो, हाथों सीधा रखो। शरीर को एकदम रिलैक्स छोड़ दीजिए, फ्री एकदम, ठीक है ना। शरीर को एकदम फ्री, थोड़ा सा ऐसे बीच में हो जाइए, बीच में हो जाए, बीच में आओ, पैर होना बीच में करो, बस। दोनों घुटना में प्रॉब्लम है? एकरा में ज्यादा बा, एकरा में कम बा। ठीक है ठीक है, यही बगल ज्यादा बा। ठीक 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 ठीक। लूज रखिएगा, लूज लूज, बस बस बस। लूज रखिएगा, लूज लूज छोड़िए ना जी, इसको टाइट में एकदम ढीला रखा, ढीला रखा। बस एक और, एक लूज थोड़ा सा छोड़िए, फिर छोड़िए, डरिए मत आप, ठीक है। लूज लूज, इस घुटने में ज्यादा दिक्कत है आपको ना। यही बगल में ज्यादा दिक्कत। लूज रखिएगा, लूज। लूज लूज रखिएगा, बस। चलिए अब आइए किनारे, थोड़ा सा आइए तो इधर, इधर आ ऐसे ही एक सांस लीजिएगा, छोड़िए, बस। रखिएगा,
चलिए एक सांस लीजिए तो। मुंह से सांस छोड़ा। बस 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 बस। चलिए करवट लेकर के उठिए। करवट लेकर के आपको बैठना है। इधर इधर करवट लीजिए, ऐसे करवट लीजिए। हाँ लीजिए। अब उठिए, उठिए, उठ जाइए, उठ जाइए। करवट होइए को उठे बिचारा लगे डॉक्टर। ठीक, थोड़ा पैर को लटका लीजिए बढ़िया से नीचे, वहीं पे बैठे रहना है, ठीक है ना। चलिए हाथ को दीजिए, ऐसे ऐसे रखें, छोड़िए, लूज रखिए, छोड़िए। बस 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 बस, हो गया हो गया हो गया हो गया, आ गया। लूज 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 छोड़िए। चौरी तंगा दर्द सहे से आराम हो जाए, भगवान ठीक कर देकर हाथ दिएगा। रोज के दर्द लेता अच्छा ना बा। युवा व्यायाम हुआ ना लूज लूज। सब कुछ ना सब यादें भुला जाए। गहुआ लगा दीजिए गर्दन के पीछे। हाँ गहुआ लगा लें ऐसे। हाँ वैसे ही। रहुआ के एजे खड़ा रहेगा बा, ठीक ना। हाँ बस एगो सांस लें तो मुंह से छोड़ी, छोड़ी पूरा, बस हो गई काम रहो, ठीक ना। हाथ ऊपर उठाएंगे चाहे से, चलिए ऐसे लाएंगे। अब रहुआ तो कैसे चल के देखिए, चलिए बनी, चलिए। हाथ उठा के देख ला। अब आप बताइए, हाथ कमर का दर्द था और घुटना का दर्द था और ये हाथ का भी था ना। हाथ में झंझनाहट टाइप के हो रहा था ना। हाथ को जरा ऊपर उठाइए तो एक बार, उठाइए। उठ गया एक बार में। आप तो बोल रही थी कि नहीं उठता है एक बार में। नहीं ऐसे उठावे पड़ता है, ऐसे धीरे धीरे। अभी उठ जाता नहीं खाली में। हाँ, ऐसे तो उठा कोई दिक्कत अभी? दाढ़ में देखिए, दाढ़ में कोई दिक्कत होता अभी? नहीं। ना ना, घुटना के बताइए हमारा, थोड़ा देखी तो इन्होंने करके पैर मोड़ उड़ के। कोई दर्द वगैरह बुझाता कुछ? नहीं रे, बैठे में उठे में दर्द करत रहे। बैठे उठे में दर्द करता है? जल्दी बैठे ना पारत रही, ऐसे धर के बैठत रही। अच्छा, और कुछ काम मैंने ऐसे करत रही, बाकी छछन छछन के करत। ऐसा थोड़ा झुक के सही से देखी तो कमर के दर्द जौन बात नहीं कैसन लगा था अभी, कैसन बुझाते रुए? अभी तो ठीक लागत बा। ठीक लागत बा अभी ना। हाँ। आ ई जौन रहे कंधा वाला दर्द एक साइड में करत रहे ना, हाँ। ई कैसन बा अभी? बाहन अभी आराम कुछ। हाँ। उठाई दोनों हाथ तो उठाई तो ऊपर, कोई परेशानी? परेशानी नहीं के, बाकी अभी ये वाला दर्द करत बा, इसे उठावे में। कौन ई वाला दर्द करता है? हाँ। मैंने पहले उठत ना रहे एक बार में ना, नहीं, एक बार में तो अभी उठ जाते रुए ना। हाँ, तो अगला बार आइम ना तो पूरा तरह से, मतलब कि अभी जैसे कि मान के चलिए 50% 60% जितना भी दर्द कम भइल बा ना, तो आओ दोबारा आवे के पड़ी अभी, ठीक बा। दोबारा आओ आइम तो रहुआ एकदम बहुत ही आराम हो जाए, ठीक बा ना। बस समझी कि कम हो गई तो आराम भी हो जाए, खत्म भी हो जाए, ठीक ना। आराम हम बाबू हमारा सोच रही कि तनी हमारा आराम हो गई है। एगो बाबू बड़े हमारा ही के। अरे ठीक हो जी, काहे के चिंता चिंता ना की? कीजिए। काम छोड़ के आइल बड़े, ठीक ठीक ठीक, गरीब दुखी आम दिन ही बाबू। चिंता ना कीजिए, ठीक ना। एगो लड़का कमाए वाला और 7 गो के पोसे वाला। अच्छा ठीक है, देखिए जब भी आपको दिक्कत होगा ना, जब भी आपको दिक्कत होगा आप देख लेना, आप यहाँ पे आ जाइएगा, आपका मतलब इलाज होने में कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है ना। हाँ ठीक।